अटैचमेंट फिटिंग करने के टाइम में आपको देखिए ये साइड में एक कवर दिया हुआ रहता है। ये कवर को आप खोलोगे और ये कवर खोलने के बाद आपका अटैचमेंट कैसे फिट होता है मैं यहाँ वीडियो में आपको दिखेगा। साइड का कवर खोल दीजिए तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे सब गेयर्स लगी हुई रहती है। ये गेयर्स को आपको रेगुलरली ग्रीसिंग करनी पड़ती है। देखिए मशीन को मेंटेन करना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। मशीन मेंटेन जितना रहेगा उतना मशीन आपका इजीली चलेगा। ये देखिए बड़ी गेयर है, इसमें भी आपको ग्रीसिंग करने की ज़रूरत है। यहाँ पे मशीन में ग्रीसिंग कीजिए, ये स्प्रॉकेट में ग्रीसिंग कीजिए। ये मोबिल कैप दी हुई है ताकि अंदर की जो बेरिंग्स है उसमें मोबिल जाए तो ये लुब्रिकेटेड रहेगी और मशीन आराम से चलेगी। अभी आपको देखिए ये अटैचमेंट फिटिंग करने के लिए यहाँ पे 4 नट दिया हुआ रहता है। ये नट आपको लगाना पड़ेगा। ये नट लगाने के बाद में अटैचमेंट पूरा कंप्लीट सेट के हिसाब से आएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो देखिए अटैचमेंट पूरा कंप्लीट सेट के हिसाब से है। ये डायरेक्ट आपका मशीन में फिट हो जाएगा। अभी देखिए कैसे फिटिंग होता है ये दिखा रहे हैं आपको। आगे का नट का फिट को दापों लगाते हैं। फिटिंग थोड़ी चाहिए। अच्छा